अगर आपके घर में एसी है और वह थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक बंद हो जाता है तो इसके 4 मेजर रीजंस हो सकते हैं। नंबर 1, अगर आपके आउटडोर का कंडेंसर गंदा है तो इस हालत में उसकी हीट बाहर नहीं निकल पाती, जिसके कारण एसी सेफ्टी कट हो जाता है। नंबर 2, अगर आपके इंडोर यूनिट का फिल्टर गंदा है तो इस केस में कूलिंग बाहर नहीं निकल पाती प्रॉपर, जिसके कारण एयर फ्लो कम हो जाता है और एसी ऑटो कट हो जाता है। नंबर 3, लो वोल्टेज की प्रॉब्लम। अगर आपके घर में लो वोल्टेज आ रही है तो इस केस में एसी थोड़ी देर चलेगा और कुछ देर बाद ऑटोमेटिक ही बंद हो जाएगा। रीजन नंबर 4, गैस कम या सेंसर खराब होता है। इस हालत में एसी ऑटोमेटिक ही बंद हो जाता है। कमेंट करो, इन सब का सोल्यूशन मिल जाएगा।